Good evening, dear brothers and sisters in the Lord. और आज की शाम मैं आप सबका अभिवादन करता हूँ सभी भाइयों और बहनों का जो प्रभु यीशु में And those of you who are listening and attending this Bible study regularly. और आप में से वे जो निरंतर इस बाइबल अध्ययन का भाग बने हुए Welcome to all of you. आप सबका मैं स्वागत करता हूँ. And I know that as you regularly listen and understand. और मैं इस बात को जानता हूँ कि जैसे आप निरंतर इस बाइबल अध्ययन का भाग लेंगे और सुनेंगे. You are enriched. आप समृद्ध होते जाएंगे you are blessed with the knowledge. आशीषित होते जाएंगे उस ज्ञान से. And the word of the Lord, when it is understood, और वो परमेश्वर का वचन जब समझा जाता है, will work as a living well inside of you. वो आपके भीतर एक जीवित कुएं के समान कार्य करेगा. And so sit with an expectation. और इसलिए एक आशा के संग with an open mind and heart. एक खुले हुए मन और दिमाग के साथ. And let us truly enjoy God's unchanging word. और हम सत्य रूप से परमेश्वर के ना बदलने वाले वचन का आनंद उठाएं. Listen, we are considering 1 Corinthians chapter 10. और हम पहला कुरिन्थियों उसके 10वें अध्याय की ओर अपने अध्ययन को रखे हैं. And we are now meditating on that. और हम उसी पर अपने मनन को रखे हुए हैं. Especially from verse 1 to 10. और खास रीति से पहले वचन से लेकर 10वें वचन तक. And this portion talks of the truth that Israel of old have fallen into five kinds of sin. और वचन का ये भाग बात करता है इज़राइल के विषय में जो जिन पांच प्रकार के पापों में वो इज़राइल के लोग गिरे. Last Wednesday we have considered two of them. और पिछले बुधवार को उनमें से दो पर हमने अपने अध्ययन को रखा. The sin of lust. और वो था लालच. And the sin of idolatry. पाप और वो मूर्ति पूजा का पाप. And so today we shall consider the third one. और आज की शाम हम तीसरे पाप की ओर देखेंगे. There was the sin of sexual immorality. और यहाँ पर एक पाप था शारीरिक रूप से अनैतिकता या व्यभिचार का. You will notice the progression of sin. और आप देखेंगे किस प्रकार से उनका पाप बढ़ता चला जा रहा था. It moves from lust to idolatry to fornication. और ये लालच से व्यभिचार की ओर और व्यभिचार से बढ़कर आगे और बड़े पाप की ओर बढ़ता चला गया. No, it moves from lust to idolatry. और ये लालच से मूर्ति पूजा की ओर. And from idolatry to fornication. और उस मूर्ति पूजा से व्यभिचार की ओर बढ़ता चला. That is the progression of sin. और यही उनके पाप का बढ़ना था. This was a gross sin of more than 20,000 of Israelites. और ये वो पाप था लगभग 20,000 इज़राइलियों का. They committed sexual immorality with their neighbors and 23,000 died. उन्होंने अपने पड़ोसियों के संग व्यभिचार का पाप किया और उनमें से 23,000 मर गए. And what did Paul want? और पौलुस क्या चाहता है? Paul wanted his readers or the believers at Corinth to understand the seriousness of the sin. Paulus ye chahta hai ki uske padhne wale aur us Corinth ke vishwasi is baat ko samjhe ki is paap ki gambhirta kya hai. They were judged and punished immediately with sudden destruction. Aur unka nyay kiya gaya aur un par dosh laga gaya achanak turant hi unke upar parmeshwar ka dand aaya. And banned from entering the promised land. और उन्हें रोक दिया गया कि वो वाचा के देश में प्रवेश करें. There are certain scripture passages I would like you to write down and read. मैं चाहता हूँ कुछ वचन हैं जिन्हें आप लिख लें और पढ़िए. Romans chapter 1 verse 27. रोमियो की पत्री पहला अध्याय 27वां वचन. And Galatians chapter 5 verses 19 and 21. गलातियों की पत्री 5वां अध्याय 19वें वचन से लेकर 21वें वचन तक. Ephesians chapter 4 verse 9. और इफिसियों की पत्री 4वां अध्याय 9वां वचन. Again chapter 5 verse 3. और उसके बाद फिर से इफिसियों की पत्री 5वां अध्याय 3रा वचन. And the letter of Jude verse 27. और उसके बाद यहूदा की पत्री और उसका वचन 4 और 7 वचन. Jude verses 4 and 7. यहूदा की पत्री 4वां और 7वां वचन. That's what happened. और ऐसा Let us look into two or three of these verses. और आइए इन वचनों में से एक या दो की ओर हम देखें. Look at what Paul says in Romans. आइए देखें रोमियों की पत्री में पौलुस क्या कहता है. Romans chapter 1 verse 27. रोमियों की पत्री पहला अध्याय 27वां वचन.
read. वैसे ही पुरुष भी स्त्रियों के साथ स्वाभाविक व्यवहार छोड़कर आपस में कामुत्तर होकर जलने लगे और पुरुषों ने पुरुषों के साथ निर्लज काम करके अपने भ्रम का ठीक फल पाया. You listen to that? क्या आपने इस वचन को सुना? What a tragedy. और कितना बड़ा दुर्भाग्य. They have lost all not only sensitivity. ना केवल उन्होंने अपनी सारी उत्तेजनाओं को खो दिया. They have lost completely their senses. उन्होंने अपने पूरे मानसिक स्वभाव को खो दिया. There is a natural relationship between man and woman. और एक स्त्री और पुरुष के बीच एक स्वाभाविक एक प्राकृतिक रिश्ता होता है. And that relationship also should exist within the framework of marriage. और ये रिश्ता भी शादी के भीतर जो शादी का वाचा है इसके भीतर पूरा होना चाहिए. Now here the people are going out of all boundaries. और यहाँ पर लोग सारी सीमाओं के बाहर जा रहे हैं. People are not satisfied with just a man and a woman having a relationship. और अब लोग जो है एक पुरुष या एक पुरुष एक स्त्री से सिर्फ मन नहीं लगाता. Then man wants to have such a relationship with another man. लेकिन एक पुरुष एक दूसरे पुरुष के संग ऐसे शारीरिक संबंध को बनाना चाहता है. And a woman also the same. और स्त्रियां भी यही करती हैं. Such immoral wickedness. और कितनी अनैतिकता और दुष्टता. They have lost all decency and dignity as human being. और एक मानव होने की जो जो आदर और सम्मान था वो उन्होंने खो दिया है. And then in Galatians chapter 5. उसके बाद गलेतियों की पत्री उसका पांचवा अध्याय वर्सेस 19, 20 और 21 वचन. शरीर के काम तो प्रकट हैं, अर्थात व्यभिचार, गंदे काम, लुचपन, मूर्ति पूजा, टोना, बैर, झगड़ा, ईर्ष्या, क्रोध, विरोध, फूट, विधर्म, डाह, मतवालापन, लीला क्रीड़ा और इनके जैसे और काम हैं. और इनके विषय में तुमसे पहले कह देता हूँ, जैसा पहले कह भी चुका हूँ, कि ऐसे काम करने वाले परमेश्वर के राज्य के वारिस न होंगे. That are committed even today. और यहाँ पर वो पाप हैं जिन्हें आज के दिन भी किया जाता है. We see these days more than they could see. और इन दिनों में तो हम इन पापों को और ज़्यादा रूप से देखते हैं जितना उन दिनों में पौलुस देख सकता था. And thus destroying themselves. और इसके द्वारा खुद का नाश करते हुए. After destroying all their dignity and seriousness as a man. They ultimately destroy themselves. और अपना आत्मसम्मान और अपना आदर खोते हुए एक मानव के रूप में वो अंत में खुद का नाश कर लेते हैं. In Ephesians chapter 4 verse 19. इफिसियों की पत्री चौथा अध्याय 19वां वचन. Who being past feeling have given themselves over to lewdness to work all uncleanness and greediness. और वे सुन्न होकर लुचपन में लग गए हैं कि सब प्रकार के गंदे काम लालसा से किया करें. See how depraved man has become. और देखिए कितना परमेश्वर से दूर ये मनुष्य हो चुका है. My friends, we see it in front of us. और मेरे मित्रों, हम इस बात को हमारे सामने भी होता हुआ देखते हैं. Wherever we go, जहाँ कहीं भी हम जाते हैं. And they are promoters of this evil, and through which the people become billionaires. और वो इस पाप को बढ़ावा देते हैं और इसके द्वारा लोग करोड़पति बनते हैं. Be careful, my friends. सावधानी बरते मेरे मित्रों. Greed is a killer. लालच आपको मार देगा. Greed will go across any boundary. और ये लालच किसी भी सीमा के पार जा and सकता shamelessly. है. और किसी भी शर्मजाक बात को करने के. Instead of living a true honest and decent life. इसकी बजाय कि आप एक सच्चे और एक ईमानदार जीवन को जिए. Let us not have a part with them. आइए हम उनके संग इस पापों में ना जुड़ें. You know, and the next sin is. जो अगला पाप है. Tempting Christ. यीशु मसीह की परीक्षा लेना. 1 Corinthians 10. पहला कुरिन्थियों उसका 10वां अध्याय. 9. नवावचन. और ना हम प्रभु को परखें जैसा उनमें से कितनों ने किया और सांपों के द्वारा नष्ट किए गए.
We are told here First Corinthians 10:9. Nor let us tempt Christ, as some of them also tempted, and were destroyed by serpents. My friends, that's what happened. That is a consequence. मेरे मित्रों ऐसा ही हुआ और यही उसका परिणाम था. The word for tempting means to try the Lord's patience. और ये जो शब्द है परखना, इसका मतलब है परमेश्वर के धीरज की परख करना. How far a person can go? कि कितनी दूरी तक एक व्यक्ति जाएगा. Often the people of Israel felt that God and their leader demanded too much from them. कई बार इज़राइल के लोगों ने सिर्फ यही सोचा कि परमेश्वर और उनके अगुओं ने या उसके उनके अगुए ने उनसे बहुत ज़्यादा मांग करी. And often they longed for the things of the flesh. और कई बार उन्होंने शरीर की बातों की लालसा करी. Which they had formerly known in Egypt. जिन बातों को उन्हें पहले मिस्र में देखा और जाना था. Remember, Egypt stands for world. और याद रखिए जो मिस्र है वो संसार को दर्शाता है. They became discontent. और वो असंतुष्ट हुए. Discontent with the things God provided. और उन बातों से असंतुष्ट हुए जो परमेश्वर ने उनके लिए मुहैया कराई. But they longed to return to Egypt. लेकिन उनके मन में वो इच्छा थी कि वापस मिस्र चले जाएं. Why have you brought us here? कि क्यों आ तू हमें यहाँ ले आया? To destroy us. कि हमारा नाश हो जाए. Let us. There is an effort to go back to the world. और इसलिए वो एक प्रयत्न करते हैं हम भी कि हम भी संसार के पास वापस चले जाएं. If that temptation ever come to any one of you. अगर आप में से भी किसी के पास वो परीक्षा कभी आए. Immediately you should realize. हमेशा आपको तुरंत ही इस बात को समझना. The devil is out there to get you. वो शैतान वहाँ पर है कि आपको अपने पास ले ले. And come out of it. और इसलिए उस परीक्षा से बाहर निकले, इन विचारों से बाहर. And rebuke it. और उन्हें डांटें. In the name of Jesus, by the authority of the Lord. यीशु के नाम में, उस अधिकार के द्वारा जो यीशु में आपको प्राप्त है. And for this sin, और इस पाप के लिए, many of them perished in the wilderness. उनमें से कई उस जंगल में उनका विनाश हो गया. And they were not permitted to enter into the promised land. और उन्हें यह अनुमति नहीं दी गई थी कि वो वाचा के देश में प्रवेश करें. And the consequence of this sin was judgment. और इस पाप का परिणाम यह हुआ कि उनका न्याय किया गया. Judgment of God in the form of a fiery serpent. परमेश्वर का न्याय जो कि आग के रूप में उन सांपों के द्वारा निकला. At Corinth, it was not so much the participation in pagan feasts. और कुरिंथ के नगर में वो मूर्ति पूजा या उन देवी देवताओं के सामने दिया गया भोजन में भाग लेना समस्या ज्यादा नहीं. As it was dissatisfaction with the discipline of their new faith that caused the problem. जितना ज्यादा उनका वो आतृप्तता थी जो उनके नए विश्वास ने उनके मन में लाई और जो इस विभाजन का कारण था. That means, इसका मतलब है, the punishment that God inflicted on them, और जो न्याय परमेश्वर ने उनके ऊपर किया, was not for participation in pagan feast, वो इसलिए नहीं था कि उन्होंने दूसरे देवी देवताओं के भोज में या भोग में भाग लिया. But it was more because of this dissatisfaction with the discipline of their leaders. लेकिन ये तो इसलिए था क्योंकि उनके अपने अगुओं के प्रति जो आतृप्तता थी, परमेश्वर के नियमों व्यवस्था के प्रति जो आतृप्तता थी. And the discipline of their new faith that caused the problem. और उनके नए विश्वास के अनुशासन ने जो इस समस्या को लाया. The new faith brought certain discipline. और नया विश्वास कई सारे अनुशासनों को उनके जीवन में लेकर के आया. यू वुड नॉट बी अलाउड टू मिक्स योरसेल्फ विद हीथन प्रैक्टिसेस. और आपको यह अनुमति नहीं थी कि आप गैर मसीह रीति रिवाज उत्साह पर्वों में भाग. माय फ्रेंड्स, वी एज गॉड्स पीपल मस्ट नो हाउ टू डिस्टिंग्विश अ स्पिरिट दैट इज ऑफ द वर्ल्ड
and the Spirit of God. इसलिए मेरे प्रियों, हमें भी परमेश्वर के लोग होते हुए इस बात को जांचना और परखना आना चाहिए कि कौन सी आत्मा परमेश्वर और कौन सी आत्मा परमेश्वर से नहीं। So write down these references and read them. और कृपया करके इन वचनों को लिख लें और इन्हें पढ़िएगा। Numbers 14:2 और गिनती की पुस्तक 14 अध्याय दूसरा वचन। And then again verse 36 उसके बाद फिर से 36 वचन। And then Numbers chapter 16 verse 11 उसके बाद गिनती की पुस्तक उसका 16 अध्याय 11 वचन। And also verse 41 उसके बाद 41वां वचन भी। This is disbelief in God's goodness. और ये है परमेश्वर की भलाई पर अविश्वास करना। This is complete opposite of a faith in God. और ये परमेश्वर पर भरोसा या विश्वास रखते के बिल्कुल विपरीत है। Such murmuring was visited by the destroyer or angel of death. और ऐसा परमेश्वर के प्रति कुड़कुड़ाना परमेश्वर के इस मौत के फरिश्ते के द्वारा वहां आया। Write down these references, please. कृपया करके इन वचनों को लिख लें। 2 Samuel chapter 24 verse 16. दूसरा सैमुएल 24वां अध्याय 16वां वचन। Isaiah chapter 37 verse 36. और यशायाह नबी की पुस्तक 37वां अध्याय और 16वां वचन। क्षमा करिएगा 36वां वचन। Exodus chapter 12 verse 23 और निर्गमन की पुस्तक 12वां अध्याय 23वां वचन। Hebrews chapter 11 verse 23 इब्रानियों की पुस्तक 28 इब्रानियों की पुस्तक उसका 11वां अध्याय 28वां वचन। Grumbling is a sin of dissatisfaction और परमेश्वर कुड़कुड़ाना परमेश्वर के प्रति अतृप्तता का एक पाप है। And rebellion that will not stop until it ends in disaster. और वो विद्रोह तब तक नहीं रुकेगा जब तक वो विनाश में समाप्त ना हो जाए। How many believers today grumble? और कितने सारे विश्वासी आज के दिन भी कुड़कुड़ाते हैं। Grumble and gripe and complain. और वो कुड़कुड़ाते हैं, शिकायतें करते हैं। How many become dissatisfied? कितने तो अतृप्त हो जाते हैं। And is dissatisfied by God's direction. परमेश्वर के मार्गदर्शन से अतृप्त। God's directions are given by God's word through His servants. और परमेश्वर के दिशा निर्देश उसके वचन के द्वारा उसके दासों द्वारा दिए जाते हैं। And the mistake the Israelites made was. और वो गलती जो इज़राइलियों ने करी वो ये थी। When punishment started coming. जब वो न्याय या दंड उनके ऊपर आना शुरू हुआ। Then the judgment of God started falling on them. तब परमेश्वर का न्याय उनके ऊपर उतरने लगा। And they were blaming Moses. और वो मूसा पर दोष लगा रहे। My friends. मेरे मित्रों। When the preachers, true, genuine preachers of the Word of God. जब सच्चे परमेश्वर के वफ ईमानदार परमेश्वर के प्रचारक सुसमाचार प्रचारक declares some scriptures, जब वो किसी वचनों की घोषणा करते हैं value it, उसका मूल्य जाने appreciate it, उसकी सराहना करें take them for yourself, और अपने लिए उन वचनों को लें and live by them, और उन वचनों के द्वारा जिएं। With the food God gives through leaders, और वो खाना जो परमेश्वर ने अगुओं के द्वारा दिया, With the way God gives through leaders, और वो मार्ग जो परमेश्वर ने अगुओं के द्वारा दिया, With the words God gives his leaders his blessings, और परमेश्वर ने अपने वचन के द्वारा ही अपने अगुओं को आशीषित किया। And how many use their voice to complain to others. और कितने सारे अपनी आवाज का प्रयोग करते हैं दूसरों की शिकायत करने में। My friends, मेरे मित्रों, write down these verses. कृपया करके इन वचनों को लिख लें। Philippians chapter 2 verse 14. फिलिपियों की पत्री दूसरा अध्याय 14वां वचन। Jude verse 16. यहूदा की पत्री उसका 16वां वचन। Proverbs chapter 19 verse 3 और नीति वचन 19वां अध्याय 3रा वचन। And the Bible once again let me remind you, और मैं एक बार फिर से आपको याद दिलाना चाहता हूं, these things are for our example, और ये सारी बातें हमारे लिए एक उदाहरण के लिए, and our warning, और हमारी चेतावनियां,
so that we will avoid these sins. ताकि हम इन पापों से बच के रहें. And clear ourselves over any judgment of God. और किसी भी न्याय से परमेश्वर के खुद को बचाएं. My brothers and sisters. मेरे भाइयों और बहनों. We are responsible people of God. हम परमेश्वर के जिम्मेदार लोग हैं. And he will equip us. और वो हमें सशक्त बनाएगा. A good spirit of understanding. एक अच्छी आत्मा जो समझ की है. And God's word will remain true. परमेश्वर का वचन will remain true. वो सच्चा ठहरेगा. God bless you. परमेश्वर आप सबको आशीष दे. And may the spirit of God guide you. परमेश्वर का आत्मा आप सबका मार्गदर्शन दे. And you will be responsible for your immediate family. और आप अपने परिवारजनों के लिए जिम्मेदार होंगे. And you will be responsible for people to whom you are ministering. और आप जिम्मेदार होंगे उन लोगों के प्रति जिनके बीच आप सेवा करते हैं. May the Holy Spirit himself come and baptize you and fill you with the पवित्र आत्मा खुद आकर आपको बपतिस्मा दे और आपको परिपूर्ण बना दे. He also gives you understanding. वो आपको समझ भी देता है. The Lord's blessing be upon you. परमेश्वर का आशीष आप सबके ऊपर. Meditate on this. इस पर मनन करें. And enjoy the studying of the scriptures. और परमेश्वर के वचन के अध्ययन का आनंद लें. Remember, याद रखिए, God's word is meant to change us. परमेश्वर का वचन इसलिए है कि वो हमें बदलता जाए. God's word is meant to transform us. परमेश्वर का वचन इसलिए है कि वो हमें भीतरी रूप से into a new level of spirituality. एक नए आत्मिक आयाम की ओर. God's blessing be upon you. परमेश्वर की आशीष आप सब पर हो. In Jesus' name. यीशु के नाम में. Amen. Amen. And amen.